आपके पास भी बुलेट है या आपके अपनों के पास, तो ये खबर आपके लिए है। सुनकर जाइए, शायद आपके काम आ सकती है। नमस्ते, मेरा नाम विवान है और आप सभी पंजाब केसरी देख रहे हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में भड़भड़, भुट-भुट और पटाखे फोड़ने वाले बुलेट चालकों को पुलिस बहुत तेज़ी से पकड़ रही है। फिलहाल पंजाब केसरी राजधानी भोपाल के ट्रैफिक थाने पर खड़ा है और आप देख सकते हैं मेरे पीछे कई बुलेट्स लाइन से खड़ी हैं। बताऊंगा ये क्यों खड़ी हैं और ये भी आप लोगों को बता दूं कि फ़िलहाल थाने पर 30 से 40 गाड़ियां लगभग खड़ी हैं, ऐसा बताया जा रहा है। इन गाड़ियों को क्यों पकड़ा गया है, ये मन में आपके सवाल ज़रूर आ रहा होगा। चलिए उत्तर आप लोगों को देता हूं। इन गाड़ियों को इसलिए पकड़ा गया है क्योंकि इन्होंने मोटर व्हीकल एक्ट का उल्लंघन किया है। जी हाँ, किसी की गाड़ी में इतने बड़े बड़े साइलेंसर हैं कि वो अगर आपके बगल से गुजरें तो आप थर्रा से जाएंगे, धड़कन तेज़ होने लग जाएगी, खूब तेज़। जो भट भट जैसी आवाज़ों वाले लोग अपने बुलेट चलाकर निकलते हैं, उनकी गाड़ियां यहाँ पर जब्त की गई हैं। आप देख सकते हैं कुछ की गाड़ियों में खूब बड़ी बड़ी दुनिया भर की लाइटें हैं। और एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं कि जितने भी लोगों की गाड़ियों में इस तरीके से आवाज़ की व्यवस्था लोगों ने करवा रखी है, अलग से बहुत तेज़ आवाज़ करते हैं, मोटर व्हीकल एक्ट के तहत अगर जो नियम के तहत है उससे ज़्यादा आवाज़ होगी तो पुलिस उन सभी बुलेट गाड़ियों पर कार्रवाई कर रही है। यही नहीं, कई लोगों को चेताया भी है कि अगर उन्होंने इस प्रकार की व्यवस्था अपनी गाड़ी में करवा रखी है, चाहे वो साइलेंसर हो, हॉर्न हो या ज़बरदस्ती की लाइट, तो उसे निकलवा लें। इसके साथ में ही मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपकी गाड़ी पकड़ में आती है या कोई भी वो जो मोटर व्हीकल एक्ट के तहत नियम का उल्लंघन करता है, तो उसकी गाड़ी सीधे राजधानी में कोर्ट से छूट रही है। और ऐसे ही नहीं छूट जा रही है, 2 से 3 दिन तक लोग परेशान हो रहे हैं और कम से कम 6,000 रुपये का तो फाइन ही लग रहा है। तो आखिरकार ऐसा करना ही क्यों? इसके साथ में ही ऐसी भी जानकारी मिली है कि इन आवाज़ों से कई बार बड़ी बड़ी दुर्घटनाएं भी हो जाती हैं। कभी भी कुछ भी ऐसा करिए जिससे किसी और को कोई समस्या ना हो। इस प्रकार की खबरें हम आप तक लगातार पहुंचाते रहेंगे और इसी तरीके से पहुंचाते रहेंगे, लेकिन उसके लिए आपको हमारे साथ बने रहना है। भोपाल से विवान तिवारी की रिपोर्ट। वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।